Good evening, everyone. Welcome to yet another class, live class on legal aptitude by FoolsDen. So today we're going to discuss negligence as a part of the law of torts. अभी तक हमने law of torts start किया था. Let me talk about the previous classes. We just started off with law of torts and we discussed the basics of law of torts. That is the basic introduction of law of torts and the various defenses that can be taken in law of torts. And today we're going to deal one topic, that is negligence, in detail as a part of law of torts. And there have been a number of questions from this topic in the previous CLAT and other law exams. So is everyone connected there? Can I see people? Can I see a few participants there? So respond kariye chat mein. Nipun, don't worry. Hi everyone. Nipun, don't worry. As promised, हमारे जो free live classes हैं वो चलते रहेंगे. Definitely, we have started off with some paid classes. Okay, Nipun, जिसमें बहुत सारे extra चीजें हैं, but these free classes will definitely continue. Right? Till CLAT 2019. Don't worry. And Nipun, it's a humble request. Please use the right language. इस तरह के वर्ड्स प्लीज ना यूज करें, फ्रॉड एंड ऑल. ओके, सो हेलो एवरीवन, आई कैन सी अ लॉट ऑफ पीपल गेटिंग कनेक्टेड. शंभवी, अक्षत, निपुन, विपुल, अभिषेक, गाजीपुर, लकी, ओके, हु इज दैट, आई डोंट नो, आदित्य, भगत, लॉट ऑफ पीपल आर देयर. सो शैल वी स्टार्ट अ टुडेज क्लास. एम आई ऑडिबल? क्या सारे लोगों को सही आवाज आ रही है? If I'm audible and if everything is going good, then I'll continue with the class. All right. I think everyone can hear what I'm saying. Okay. Chaliye. So, let me start with today's class then. So, hum log baat karenge aaj negligence ki. Negligence is a very common term jo hum log day-to-day life mein daily sunte hain. राइट, नेग्लिजेंस मतलब किसी चीज को अनदेखा करना या प्रॉपरली नहीं करना. आई थिंक यू कैन सी अ स्क्रीन. आईया ऑडिबल नॉट विजिबल बोल रहे हैं. कैन यू सी दैट स्क्रीन, पीपीटी स्क्रीन? आज हम लोग वीडियो के थ्रू नहीं, वी विल डू इट थ्रू अ पीपीटी. ऑल राइट, ओके, सो लेट मी स्टार्ट विद टुडेज क्लास. So, देखिए, we're going to talk about negligence as a tort. So, tort हम सबने already discuss किया है. A tort is a civil wrong, right? In which there is this guy, there is one defendant and there is a plaintiff. Like, कोई अपने duty of care को जब breach करता है, तो उसके कारण किसी को कोई नुकसान होता है, right? So, the person breaching the duty is a defendant and the person who suffers the injury is a plaintiff. So, negligence. What is negligence? So negligence takes place when the defendant, देखिए इसमें चार key points हैं, the four key elements of negligence. All of us know कि हम सब, all of us owe a duty of care to others, right? A legal duty of care. Legal duty of care मतलब देखिए हमारे आसपास जितने भी लोग हैं, जो भी लोग रहते हैं, हम उन सबके प्रति एक duty of care owe करते हैं. For example, जैसे मान लीजिए आप एक bus में travel कर रहे हैं, ठीक है, तो क्या आप बस में बैठे बैठे पागलों की तरह चिल्ला सकते हैं? नहीं, यू कैन नॉट डू दैट, बिकॉज दैट विल रिजल्ट इन न्यूसेंस, राइट? से मान लीजिए आप बस से नीचे उतरे, आपने बस का डोर खोला, और क्या आप उस बस के डोर को ओपन छोड़ के जा सकते हैं? नो, डेफिनेटली यू कैन नॉट डू दैट, बिकॉज उससे किसी और को इंजरी हो सकती है, राइट? सो ये सारी जो हैं चीजें हैं, ऑल दीज आर यू नो ड्यूटीज ऑफ केयर. ये छोटी छोटी चीजें ड्यूटी ऑफ केयर होती हैं जिनसे हम
एक यू नो सिविलाइज सोसाइटी में रह सकते हैं, सोसाइटी को एक ऑर्गेनाइज और सिविलाइज वे में रखा जा सकता है. सो जब कोई इस तरह के एक लीगल ड्यूटी को ब्रीच करता है, ब्रीच करता है मतलब उसको सरपास करता है या तोड़ता है, ओके okay? और एक ये लीगल ड्यूटी क्या है, वील टॉक अबाउट दैट ओके इन डिटेल. एक ऐसे ड्यूटी को वो ब्रीच करता है जो कि रीजनेबली फोर्सेबल था. रीजनेबली फोर्सेबल मतलब लॉजिकली या एक नॉर्मल बंदा जिसके बारे में सोच सके या देख सके, ओके okay? तो एक ऐसा ड्यूटी जो एक नॉर्मल बंदा देख या सोच सकता था, उसको जब कोई ब्रीच करता है, ओके okay? और इसके कारण किसी और तीसरे पर्सन को, दूसरे पर्सन को नुकसान होता है, प्लेंटिफ को कुछ डैमेज होता है, राइट right? तब बोलते हैं कि अ टॉर्ट ऑफ नेग्लिजेंस हैज बिन कमिटेड. ओके तो देखिए इसमें जो की टर्म्स हमने डिस्कस किए, जैसे लीगल ड्यूटी, रीजनेबली फोर्सेबल, कैसे कोई अपना लीगल ड्यूटी ऑफ केयर को ब्रीच करता है, ये सारी चीज़ें हम लोग थोड़ा डिटेल में डिस्कस करेंगे. ओके सो आई विल फर्स्ट टॉक अबाउट द कॉन्सेप्ट्स, देन हम लोग बात करेंगे कुछ इलस्ट्रेशंस पे. सो सबसे पहले जो मैं एक टर्म यूज कर रहा था, लीगल ड्यूटी, लेट्स सी व्हाट दैट इज. सी देयर कैन बी अ नंबर ऑफ टाइप्स ऑफ ड्यूटीज. जनरली बहुत सारे जो एग्जाम्स में क्वेश्चंस आते हैं वहां पे लीगल ड्यूटी और मॉरल ड्यूटी के डिफरेंस पे क्वेश्चंस आते हैं. ठीक है, देखिए लीगल ड्यूटी इज समथिंग यू नो व्हिच यू आर बाउंड टू डू बाय लॉ. ठीक है, और मॉरल ड्यूटी इज समथिंग जो यू नो मोरालिटी क्या होता है, लाइक सही गलत में फर्क करना, ओके इज मोरालिटी. बेसिकली अपने अंतरात्मा की सुन के कोई गलत काम नहीं करना, दैट इज मोरालिटी. और मॉरल ड्यूटी वो होता है, ठीक है, जिससे आप यू नो अपने कॉन्शियंस की सुनते हैं और किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं. ओके फॉर एग्जाम्पल देखिए, जैसे आई टेकन एन इलस्ट्रेशन हियर, अ पुअर बेगर इन अ टेरेबल कंडीशन बेग्स फॉर सम फूड फ्रॉम रमेश, टू विच रमेश रिफ्यूजेस एज ही हेट्स बेगरी, द बेगर डाइज आफ्टर फ्यू आवर्स, इज रमेश लाइबल. इस क्वेश्चन में बोल रहे कि एक बहुत गरीब यू नो भिक्षुक भिकारी, वो जो है रमेश से बेग करता है कुछ खाने के लिए, बट रमेश उसको नहीं देता है खाना. ओके तो थोड़ी देर बाद उस बेगर की डेथ हो जाती है, तो क्या रमेश लाइबल है इज द क्वेश्चन. सो यहाँ पे उसने क्या देखे, किसी लीगल ड्यूटी को ब्रीच किया? नो, उसने अपना मॉरल ड्यूटी ब्रीच किया. मॉरल ड्यूटी मतलब लोगों की मदद करना, गरीबों की मदद करना इज आर मॉरल ड्यूटी, इट्स नॉट अ लीगल ड्यूटी, राइट. लॉ ये नहीं बोलता है कि आपको गरीब को खाना या पैसा देना ही होगा, ऐसा कोई लॉ नहीं कहता है, राइट. सो यहाँ पे जो हमने एग्जाम्पल लिया, लाइक इस एग्जाम्पल से हम लोग समझ सकते हैं कि मॉरल ड्यूटी को आप ब्रीच करेंगे तो आप पर कोई यू नो नो वन कैन सी यू फॉर दैट, बट हाँ डेफिनेटली अगर एक लीगल ड्यूटी को आप ब्रीच करेंगे तो someone can definitely sue you, right? So I think this example clarifies the difference between a legal duty and a moral duty. Similarly, देखिए social duties भी होते हैं. जैसे मान लीजिए आप अपने parents का ख्याल रखें, that's a social duty. And अगर आप उसे breach करें तो भी आप पर कोई case legally नहीं बनेगा, okay? सिर्फ जब आप एक legal duty को breach करते हैं तब आप पर case बन सकता है. Okay, now वहाँ पे एक word था कि आप एक ऐसे ड्यूटी को ब्रीच करें विच वॉज रीजनेबली फोर्सीबल. नाउ व्हाट डज रीजनेबली फोर्सीबल मीन. देखिए ये एक वर्ड है, ओके, रीजनेबली फोर्सीबल, जो कि आपको यू नो लॉ के बहुत सारे अलग अलग टॉपिक्स में यू विल बी कमिंग अक्रॉस दिस वर्ड. ओके सो व्हाट इज द टेस्ट ऑफ फोर्सीबिलिटी इन लॉ. द स्टैंडर्ड ऑफ केयर इन यू नो द केस ऑफ फोर्सीबिलिटी इज व्हाट अ रीजनेबल मैन कुड हैव फोरसीन. रीजनेबल मैन मतलब एक हेल्दी और मेंटली साउंड एडल्ट, मतलब एक एडल्ट जो कि एक नॉर्मल बंदा है, वेरी नॉर्मल एडल्ट, जो चीज़ों को यू नो फोर्सी कर सकता है. फोर्सी मतलब पहले से देख सकना कि ऐसा हो सकता है, इस तरह मेरे एक्शन से इस तरह का किसी को नुकसान हो सकता है. ये चीज़ को अगर कोई एक नॉर्मल बंदा फोर्सी कर सकता है, एक नॉर्मल एडल्ट, तो हम उसको उसी को स्टैंडर्ड ऑफ फोर्सीबिलिटी मानेंगे. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आप तेजी से गाड़ी चला रहे हैं, एक चौक आ रहा है, ठीक है. सो इट्स वेरी फोर्सीबल दैट यू नो अगर आप तेजी से गाड़ी चलाएं और चौक है तो देयर मे बी एन एक्सीडेंट, बिकॉज चौक है तो देयर विल बी पीपल फ्रॉम ऑल डायरेक्शंस एंड इट कैन लीड टू एन एक्सीडेंट, राइट. सो ये मान लीजिए वहां पर अगर आप गाड़ी स्लो नहीं करते हैं और फास्ट चला रहे हैं, ओके, तो वहां पर डेफिनेटली आप लाइबल होंगे. एंड दिस इज अ सिचुएशन जहां आप फोर्स ही कर सकते हैं कि या ओके कि अगर मैं यहाँ फास्ट चलाऊं तो देर मे बी एन एक्सीडेंट. ओके से आप एक कंपनी चला रहे हैं,
आप एक कंपनी चला रहे हैं, आपके पास मशीनरी है, ओके, बहुत सारे मशीन्स हैं और आप उनका प्रॉपरली मेंटेनेंस नहीं कर रहे हैं, ओके, तो अगर आप प्रॉपरली उस पर स्पेंड नहीं कर रहे हैं मेंटेनेंस के लिए, तो इट्स क्वाइट फोर्सिएबल कि इसके कारण किसी को नुकसान हो सकता है, वहां वर्क करते किसी वर्कर को चोट लग सकती है, राइट? सो दैट्स रीजनेबली फोर्सिएबल, ठीक है. लेकिन मान लीजिए से आप एक रेस्टोरेंट चला रहे हैं, ओके, एक आपने अपने रेस्टोरेंट को प्रॉपरली मेंटेन करके रखा है, वहां के सारे इक्विपमेंट्स एवरीथिंग. एक दिन एक कस्टमर आया, वो बैठा हुआ है, ओके, और उसके सिर पे आपका जो रेस्टोरेंट का पंखा है वो गिर जाता है, ओके. नाउ दिस वाज नॉट रीजनेबली फोर्सिबल, राइट? वो पंखा गिरेगा ये तो हम सोच नहीं सकते थे, इट वॉज एन इनएविटेबल एक्सीडेंट, हमारे हाथ में नहीं था, ओके, क्योंकि आपने प्रॉपर केयर, ड्यूटी ऑफ केयर तो लिया था कि आपने मेंटेनेंस कराया था अपने सारे इक्विपमेंट्स का, बट स्टिल पंखा गिर गया, तो दैट वॉज समथिंग विच वॉज नॉट फोर्सिबल, ओके. तो एक नॉर्मल बंदा इसको फोर्सी नहीं कर सकता था. सो हमेशा रीजनेबली फोर्सिबल मतलब एक रीजनेबल एडल्ट ह्यूमन बींग जिस चीज को पहले से देख सकता है, सोच सकता है, दैट इज द स्टैंडर्ड ऑफ रीजनेबली रीजनेबल फोर्सिएबिलिटी. ऑलराइट, सो देखिए कुछ लाइक नेग्लिजेंस इज नॉट अ टॉपिक जिसमें बहुत ज्यादा थियरी है, इट्स अ वेरी स्मॉल टॉपिक एज फार एज द थियरी इज कंसर्न, बट यस, एग्जाम में यू गेट अ नंबर ऑफ क्वेश्चंस फ्रॉम दिस टॉपिक, राइट? सो वी विल टॉक अबाउट वन मोर कॉन्सेप्ट नेग्लिजेंस में. द कॉन्सेप्ट इज दैट ऑफ रेस इप्सा लक्विटर, विच इज अ लीगल मैक्सिम, लीगल टर्म, जस्ट जो यू नो द टर्म इटसेल्फ हैज बीन आस्क्ड इन अ नंबर ऑफ क्लैट एग्जाम्स एंड अदर लॉ एग्जाम्स. सो रेस इप्सा लक्विटर लिटरली मींस द थिंग स्पीक्स फॉर इटसेल्फ. देखिए ये एक रूल ऑफ एविडेंस है, ओके, इट्स अ रूल ऑफ एविडेंस. बेसिकली फंडा क्या, देखिए, सी वेन एवर देर इज अ यू नो टॉट, द प्लेंटिफ हैज द बर्डन ऑफ प्रूफ, ठीक है. बर्डन ऑफ प्रूफ मतलब प्लेंटिफ को ये प्रूफ करना पड़ता है कि जो नेग्लिजेंस था वो डिफेंडेंट की तरफ से था, कि डिफेंडेंट वॉज नेग्लिजेंट, ये कोर्ट में प्लेंटिफ को प्रूफ करना पड़ता है. अगर वो प्रूफ करे तभी फिर यू नो जो डिफेंडेंट है वो लायबल होता है. बट इन सम केसेस इट्स वेरी ऑब्वियस कि यू नो जो लायबिलिटी है वो डेफिनेटली व्हाट यू कॉल दैट डिफेंडेंट की है. मतलब कुछ केसेस में प्लेंटिफ को प्रूव नहीं करना पड़ता है कि डिफेंडेंट की गलती से ये एक्ट हुआ है, ओके, इट्स वेरी ऑब्वियस. सच केसेस को उन केसेस को रेस इप्सा लक्विटर बोला जाता है, ओके. फॉर एग्जाम्पल से एक डॉक्टर ने एक पेशेंट का ऑपरेशन किया और एक महीने बाद ये पता चला कि पेशेंट के यू नो पेट में ऑपरेशन था, पेट के अंदर कोई इक्विपमेंट छोटा सा छूट गया, ओके, और उसके कारण उसे इन्फेक्शन हो गया. सो इस केस में देखिए पेशेंट को प्रूव नहीं करना पड़ेगा कि यू नो उस डॉक्टर की गलती से ही ये हुआ है, क्योंकि इट्स वेरी ऑब्वियस कि एक सर्जिकल इक्विपमेंट पेट के अंदर छूटना नॉर्मली तो नहीं हो सकता है, वो डेफिनेटली उस ऑपरेशन के दौरान ही हुआ होगा. And that was a negligence on the part of the doctor. ये very obvious है, इसमें उस patient को prove नहीं करना पड़ेगा. So these are the cases of res ipsa loquitur. Okay. So okay. तो देखिए हमारे पास theory इतना ही है negligence के लिए. So negligence is one chapter. इसमें बहुत ज़्यादा theory नहीं है. Let me revise the theory once again. Negligence क्या होता है? Negligence is a tort, जो कि कब होता है? Negligence एक tort तब होता है जब you know आप neglectful थे, आपने अपना duty of care को breach किया, okay? उसके कारण किसी को नुकसान हुआ, alright? तब हम बोलते हैं कि negligence हुआ, okay? Examples, आप bus से नीचे उतरे, door आपने खुला छोड़ दिया, उस door से किसी को चोट लग गई. आप रोड पे चल रहे थे, आपने केले खाए, केले का छिलका रोड में फेंक दिया, एंड समवन गॉट इंजर्ड ड्यू टू दैट, ओके. डॉक्टर वाला एग्जांपल मैंने बताया ही आपको. से मान लीजिए आप अपने घर में कुछ मेंटेनेंस वर्क करवा रहे हैं, ओके, मेंटेनेंस वर्क कराते कराते आपने कुछ यू नो आपके घर में काम करने वालों ने घर के बाहर कुछ ऑयल स्पिल कर दिया जो कि मेंटेनेंस वर्क में काम आ रहा था, ओके, आप उसको पूछना भूल गए. आपका पड़ोसी वहां से चल के जा रहा था, ही फेल एंड सफर्ड सम इंजुरीज. यहां भी नेग्लिजेंस है आपके पार्ट में, राइट? सो नेग्लिजेंस अ वेरी सिंपल कॉन्सेप्ट एंड आई होप इसका जो भी फंडा है वो आपको क्लियर है, जो थियरी है वो क्लियर है. एक टर्म और था इसमें सीखने वाला, रेस इप्सा लक्विटर, विच ऑल्सो आई बिलीव कि आप सबको क्लियर हो गया होगा. ओके, नाउ लेट मी टेक यू थ्रू सम क्वेश्चंस जिसको प्रैक्टिस करके यू नो वील बी एबल टू यू नो आंसर ऑलमोस्ट ऑल द क्वेश्चंस जो हमारे एग्जाम में आएंगे.
And some of these questions are also from the previous year papers only. So chaliye, let's start with question number one. Is everyone connected? So can someone answer this question? To succeed in an action for negligence, what is required to be proved is, negligence ke case mein succeed karne ke liye kya proof karna padta hai? What does the plaintiff need to prove? Hello, can I see people there? Kya aap log connected hain? Okay. So, kya lagta hai aap logon ko iska answer kya hona chahiye? Question number one. Okay, kafi sare answers aa rahe hain, sahi answers. The right answer here would be option B, breach of a duty owed to the plaintiff. Dekhiye, negligence mein hamesha plaintiff ko ye proof karna padega ki, you know, defendant had a duty of care. जो उसने ब्रीच किया उससे मुझे नुकसान हुआ, राइट? देखिए, ऑप्शन बी और सी बहुत क्लोज हैं, लेकिन सी में बोल रहा है समवन, समवन इज अ वेरी जनरल वर्ड, और बी में बोला जा रहा है प्लेंटिफ, प्लेंटिफ मतलब जिसे नुकसान हुआ है, द विक्टिम. ओके, सो ऑब्वियसली बी और सी में अगर लॉजिकली भी देखेंगे तो बी इज अ मोर अप्रोप्रिएट आंसर, राइट? ओके, बिकॉज सी टॉक्स इन अ वेरी जनरल वे एंड बी टॉक्स इन अ स्पेसिफिक वे. इट टॉक्स अबाउट द प्लेंटिफ बीइंग द लूजर. All right, so option B would be a more appropriate answer. Question number two. Okay, now in questions may we'll come across some new terms also. The term novus actus interveniens means, what does that mean? Any guesses? Novus actus interveniens. Okay, kabhi kabhi what happens is you may get new terms in the exam. और सारे टर्म्स का मीनिंग हो सकता है आपको ना पता हो, लेकिन आपको लॉजिक लगा के क्वेश्चंस को बनाना आना चाहिए. सो नोवस एक्टर्स इन इंटरवीनियंस, थोड़ा ऑप्शंस एलिमिनेट करके क्या थोड़ा सा आप कुछ लॉजिक लगा सकते हैं? किसी ने कहा ऑप्शन, शॉरेन इज सेइंग ऑप्शन बी रिमोटनेस ऑफ डैमेजेस. नो शॉरेन, नो, नॉट रिमोटनेस ऑफ डैमेजेस. Pulkit is saying act of third party. Yes, the right answer is option D, the act of third party. Okay, देखिए basically novus actus interveniens मतलब क्या, like एक defendant ने कुछ negligence किया, negligent था defendant, उसके कारण किसी को नुकसान हुआ, alright, and then another act by a third party, कोई और ऐसा act हुआ जिसने डिफेंडेंट के उस पुराने एक्ट को और ज्यादा एग्रेवेट कर दिया. ओके, मतलब उसको और ज्यादा डीपन कर दिया, और ज्यादा डेंजरस कर दिया, उसको हम बोलेंगे एक्टस नोवस एक्टस इंटरवीनियंस. ओके, सो एक्ट ऑफ अ थर्ड पार्टी, राइट? मतलब कोई और बंदा, यू नो, अपार्ट फ्रॉम द डिफेंडेंट, जिसके नुकसान से, सॉरी, जिसके एक्ट से वो जो पुराना एक्ट था डिफेंडेंट का वो और ज्यादा एग्रेवेट हो जाए. ओके, सो बेसिकली देखिए उसको हम इस क्वेश्चन को हम कैसे अप्रोच कर सकते थे. सी, नोवस ऑलवेज मीन्स व्हाट? नोवस, एन ओ वी ए, नोवा, नोवा ऑलवेज टॉक्स अबाउट न्यू. सो न्यू मतलब कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी का वहां पे इंटरवेंशन है, ऐसा हम लोग लॉजिक लगा सकते थे, राइट? सो कभी कभी ऐसे लॉजिक से क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ते हैं जब आपको 100% नॉलेज ना हो किसी चीज का. ओके, नाउ नेक्स्ट वन, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज द मैक्सिम रेस इप्सा लक्विटर इज अ, ये तो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, सो इट्स अ वेरी इजी वन. सो व्हाट डज दैट मीन, द मैक्सिम रेस इप्सा लक्विटर, लाइक इट इज व्हाट, अ रूल ऑफ व्हाट? क्वेश्चन नंबर थ्री, यस, इट्स अ रूल ऑफ एविडेंस, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस दैट, राइट? इट्स अ रूल ऑफ एविडेंस. ओके, प्लेंटिफ को जब एविडेंस देना पड़ता है, ओके, बेसिकली रेस इप्सा लक्विटर एक केस है जहां पे प्लेंटिफ को एविडेंस नहीं देना पड़ता है,
कि डिफेंडेंट की गलती थी, राइट। कृति बी बोल रहे हैं रूल ऑफ नेग्लिजेंस नहीं, कृति सी रूल ऑफ नेग्लिजेंस नहीं, ये नेग्लिजेंस का एक रूल नहीं है, बेसिकली ये एविडेंस से रिलेटेड एक रूल है, ओके okay? या कि आपको एविडेंस नहीं देना पड़ता है कि गलती डिफेंडेंट की थी, वो ऑटोमेटिकली प्रूव हो जाता है। सो ए वुड बी द राइट आंसर। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, लेट्स गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। द क्वेश्चन सेज ओके, देखिए यहां पे कुछ चीजें हैं, डैमेजेस, ब्रीच ऑफ ड्यूटी, ड्यूटी टू टेक केयर, कुछ तीन कॉन्सेप्ट्स हैं। यू हैव टू अरेंज देम इन द राइट सीक्वेंस, जिस सीक्वेंस में टॉर्ट ऑफ नेग्लिजेंस होता है, ओके मतलब ये तीन चीजें किस ऑर्डर में जब हों तो टॉर्ट ऑफ नेग्लिजेंस बोला जाता है। डैमेजेस, ब्रीच ऑफ ड्यूटी, ड्यूटी टू टेक केयर, किस ऑर्डर में अगर इन्हें जमाया जाए तो यू नो नेग्लिजेंस में ये चीजें किस ऑर्डर में होती हैं। आई या बी बोल रहे हैं, आई या बी होगा क्या, सोचिए क्या पहले ब्रीच ऑफ ड्यूटी होता है? नहीं, आई थिंक इट्स अ वेरी इजी क्वेश्चन, राइट आंसर वुड बी ऑप्शन सी। ओके देखिए, सबसे पहले यू ओ अ ड्यूटी, ड्यूटी टू टेक केयर, द डिफेंडेंट ओज अ ड्यूटी विच ही ब्रीचेस, मतलब थ्री के बाद टू आ गया, पहले आएगा थर्ड, आपका ड्यूटी था, फिर टू आपने उसको ब्रीच किया, और लास्ट में होगा वन, मतलब उसी उससे किसी को नुकसान हुआ। ओके ऑल राइट, लेट मी गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन देन। द क्वेश्चन सेज नेग्लिजेंस इज अ फेलियर इन द ड्यूटी ऑफ टेकिंग ड्यू केयर, द एक्सप्रेशन ड्यूटी मीन्स, ओके सो नेग्लिजेंस इज अ फेलियर इन द ड्यूटी ऑफ टेकिंग ड्यू केयर। यहां पे ड्यूटी का मतलब क्या है, कौन सी ड्यूटी, कौन सी ड्यूटी? रिया सी बोल रहे हैं, रिया लीगल एज वेल एज मॉरल ड्यूटी नहीं आएगा रिया, थोड़ा लॉजिक देखिए, मैंने बताया था मॉरल ड्यूटी को ब्रीच करने से कोई आपको स्यू नहीं कर सकता है। ओके रिया, सो अच्छा देखिए ऑप्शन ए और बी बहुत क्लोज हैं, ऑप्शन ए एंड बी बहुत ज्यादा क्लोज हैं, ऑप्शन सी नहीं आएगा, गाजीपुर लकी, मॉरल ड्यूटी ब्रीच करने से कोई केस नहीं बनेगा, ऑप्शन डी कोई कह रहा है, उमंग डी कैसे होगा? देखिए मैंने ऑलरेडी बोला था मॉरल एंड सोशल ड्यूटी को ब्रीच करने से आप पे टॉर्ट का केस नहीं होता है, लीगल ड्यूटी से ही होता है, ठीक है। आप ऑप्शन ए और बी बहुत क्लोज ऑप्शंस हैं, ऑप्शन बी को आप नेग्लेक्ट नहीं कर सकते हो, सो ऑप्शन ए तो बोल रहा है लीगल ड्यूटी, बी बोल रहा है स्पेसिफिक लीगल ड्यूटी, आई वुड गो विद ऑप्शन बी, आई वुड गो विद ऑप्शन बी अ स्पेसिफिक लीगल ड्यूटी, ठीक है, क्योंकि जनरल हम लीगल ड्यूटी की बात नहीं कर रहे हैं, यहां पे एक कोई आपने एक स्पेसिफिक पर्टिकुलर लीगल ड्यूटी का ब्रीच किया है इसलिए आप पर केस बना है। ओके ऑलराइट, सो ए ठीक है बट बी वुड बी मोर अप्रोप्रिएट, इसलिए आई विल गो विद ऑप्शन बी। ओके लेट्स गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ गुड डिफेंस एंड सूट फॉर डैमेजेस इन एन एक्शन फॉर नेग्लिजेंस? ओके नाउ दैट्स अ गुड क्वेश्चन, इसको थोड़ा सा आप ट्राई करिए सोच के। अभिषेक इज आस्किंग कौन से टॉपिक के क्वेश्चंस हैं, अभिषेक ये सब नेग्लिजेंस के क्वेश्चंस हैं, नेग्लिजेंस के क्वेश्चंस हैं, इसमें कुछ नए वर्ड्स भी हैं ताकि आपको और क्लैरिटी मिले, तो ये ट्राई करिए क्वेश्चन। विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ गुड डिफेंस इन सूट फॉर डैमेजेस इन एन एक्शन फॉर नेग्लिजेंस, मतलब नेग्लिजेंस के केस में आप इनमें से किस चीज को एज अ डिफेंस नहीं दिखा सकते हैं, इनमें से किस कॉन्सेप्ट को ये किस पॉइंट को आप एज अ डिफेंस नहीं ले सकते हैं? उमंग सोशल ड्यूटी एज वेल लिखा है उमंग ने, उमंग वहां क्वेश्चन में ये पूछ रहा है कि नेग्लिजेंस कब होता है, कौन से ड्यूटी को ब्रीच करने से नेग्लिजेंस माना जाता है, ऐसा बोला गया उमंग, ठीक है, तो नेग्लिजेंस लॉ में तभी माना जाता है जब आप लीगल ड्यूटी को ब्रीच करें, ठीक है। ओके ओके सो ट्राई करिए वाला क्वेश्चन सब लोग अभी।
Which of the following is not a good defense in suit for damages in an action for negligence? Vipul is saying A, Pulkit is saying D, voluntary assumption of risk. A matlab contributory negligence. अच्छा चलिए इसको थोड़ा सा हम लोग डिस्कस करते हैं प्रॉपरली इसके सारे ऑप्शंस को. देखिए कॉन्ट्रीब्यूटरी नेग्लिजेंस क्या होता है. ऑप्शन ए कॉन्ट्रीब्यूटरी नेग्लिजेंस होता क्या है. सी कॉन्ट्रीब्यूटरी नेग्लिजेंस मतलब अगर से डिफेंडेंट ने तो गलती की ही है, साथ ही साथ प्लेंटिफ की भी गलती थी. ओके जैसे मान लो डिफेंडेंट ओवर स्पीडिंग कर रहा था बट प्लेंटिफ भी रॉन्ग साइड से गाड़ी चला के आ रहा था, ठीक है. तो अगर एक्सीडेंट हो गया तो जो डिफेंडेंट है उस पर केस किया प्लेंटिफ ने, तो डिफेंडेंट कैन टेक इट एज अ कॉन्ट्रीब्यूटरी नेग्लिजेंस, ठीक है. मतलब एज अ डिफेंस, मतलब जो सामने वाले ने रॉन्ग साइड में गाड़ी चला रहा था, दैट टॉक्स अबाउट कॉन्ट्रीब्यूटरी नेग्लिजेंस. मतलब प्लेंटिफ की तरफ से भी गलती थी एंड द डिफेंडेंट कैन टेक इट एज अ डिफेंस, ठीक है. सो ऑप्शन ए सही आंसर नहीं होगा. ओके क्योंकि कॉन्ट्रीब्यूटरी नेग्लिजेंस जो है वो एक इट इज अ गुड डिफेंस, ये एक सही डिफेंस होता है इन केस ऑफ नेग्लिजेंस, ठीक है. मतलब अगर प्लेंटिफ की भी गलती है तो डिफेंडेंट कैन टेक इट एज अ डिफेंस, ठीक है. ओके तो यहां क्वेश्चन में पूछा गया कि विच ऑफ दीज इज नॉट अ गुड डिफेंस, तो ए तो नहीं होगा. ऑप्शन बी, बी टॉक्स अबाउट कंसेंट, एक्सप्रेस कॉन्ट्रैक्ट विद प्लेंटिफ, मतलब कंसेंट. मतलब अगर प्लेंटिफ ने का कंसेंट था किसी चीज के बारे में तो डेफिनेटली डिफेंडेंट उसको एज अ डिफेंस ले सकता है. फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए दो लोग हैं, वो लोग फेंसिंग कर रहे हैं, ठीक है. फेंसिंग मतलब तलवार लड़ाई. अब तलवार लड़ाई कर रहे हैं दोनों आपस में, ओके लाइक लीगली कर रहे हैं, लॉफुली कर रहे हैं, ओके एक एज अ पार्ट ऑफ अ स्पोर्ट कर रहे हैं. तो इस केस में ऑब्वियस है कि दोनों का कंसेंट है उस गेम के लिए, उस स्पोर्ट के लिए. अगर इसमें किसी की एक के नेग्लिजेंस से, गलती से दूसरे को चोट पहुंचे तो दूसरा उस पर केस नहीं कर सकता है, ओके क्योंकि वहां पे एक्सप्रेस कॉन्ट्रैक्ट है, बेसिकली वहां पे कंसेंट है एक दूसरे का, एक दूसरे के लिए, राइट. ऑप्शन सी पे हम आएंगे, विच इज द राइट आंसर. ऑप्शन सी इज द राइट आंसर. ऑप्शन डी जो है वॉलंटरी असम्पशन ऑफ रिस्क, अगेन टॉक्स अबाउट यू नो वॉलंटरी नॉन फिट इंजूरिया. मतलब अगर आपने खुद से किसी चीज में वॉलंटियर किया है तो फिर आप वहां पर कोई केस नहीं कर सकते हैं किसी के ऊपर, ओके. सो ऑप्शन डी भी गया, बचेगा ऑप्शन सी विच इज द राइट आंसर. क्योंकि वो बोलता है कि एक्सप्रेस कॉन्ट्रैक्ट वेयर द स्टैट्यूट प्रोहिबिट्स, मतलब जहां पर स्टैट्यूटरली मतलब से लॉ या गवर्नमेंट बॉडी बोलता है कि ऐसा नहीं करना है, प्रोहिबिटेड है कोई चीज, वहां पर आप कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो वहां पे फिर आप उस कॉन्ट्रैक्ट को एज अ डिफेंस नहीं ले सकते हैं. ऑप्शन सी इज द राइट आंसर, ओके. क्योंकि जब गवर्नमेंट या स्टैट्यूट या लॉ ने मना किया है तो आप वहां पर फिर कैसे कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं. अगर आप कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो फिर वो लॉफुल होगा ही नहीं, ओके. फिर आप उसको एज अ डिफेंस नहीं ले सकते. ओके लेट्स गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. एन ऑक्यूपायर इज लायबल फॉर नेग्लिजेंस इन विच ऑफ द फॉलोइंग केसेस. ओके आप एक घर में रहते हैं, ओके इनमें से आप क्या चीज करेंगे तो आपको नेग्लिजेंस के लिए लायबल माना जाएगा, अगर किसी को नुकसान हो तो. ऑब्वियसली देखिए कि इनमें से आप क्या करेंगे तो आपको नेग्लिजेंस के लिए लायबल माना जाएगा. लेट्स ट्राई दिस क्वेश्चन. एक घर के ऑक्यूपायर को लायबल माना जाएगा नेग्लिजेंस के लिए, इनमें से किस चीज के लिए. All right, almost everyone has given the right answer. The right answer is C, setting spring guns in the premises to prevent trespassers, right? देखिए spring guns is nothing but, spring guns are guns only, ठीक है. तो क्या आप trespassers को रोकने के लिए घर पे guns रख सकते हैं. Guns आपने set करके रखें कि कोई trespasser आएगा तो you know उसको gun से उड़ा देंगे. That's not lawful or that will be you know exceeding your right of staying, you know, your right of not being trespassed. Okay, चलते हैं आगे. तो that was a very easy question. Let me go to the next question. When the negligence of two or more persons result in the same damage, it is called. Okay, देखिए यहाँ पे एक और नया term आपको मिल रहा है. Basically, बहुत सारे नए terms हमने add किए हैं through questions. Okay, so questions के through आप बहुत सारे नए terms यहाँ पे सीख रहे हैं. So जब दो लोग same गलती करते हैं, ओके उससे किसी तीसरे बंदे को नुकसान होता है, लाइक दो लोगों की गलती से किसी तीसरे को नुकसान होता है तो उसको क्या बोलेंगे.
Okay, now that's a tricky one. Bahut log option B de rahe hain. But B is not the right answer. B is not the right answer. Umang, Shorin, Farmida, Shiv Shankar. B is not the right answer. The right answer is C, composite negligence. Dekhiye, just try to understand the difference between contributory negligence and composite negligence. See, in composite negligence, there are two defendants, okay? दो लोगों की गलती से किसी तीसरे को नुकसान हो रहा है ओके दैट इज कॉम्पोजिट नेग्लिजेंस कॉन्ट्रीब्यूटरी नेग्लिजेंस इज अ केस जहां पे डिफेंडेंट की गलती थी और प्लेंटिफ की भी गलती थी ओके मतलब प्लेंटिफ ने भी कॉन्ट्रीब्यूट किया नेग्लिजेंस में तो यहां पे इस क्वेश्चन में बात हो रही है कि जब एक से ज्यादा डिफेंडेंट होते हैं एक से ज्यादा लोगों की गलती से किसी प्लेंटिफ को नुकसान हो दैट इज कॉन्ट्रीब्यूटरी सॉरी दैट इज composite negligence and not contributory negligence okay I hope I'm clear I hope I've clarified these two terms properly shall we move ahead kya sabko ye funda clear hua concept the difference between contributory negligence and composite negligence shall we proceed further Okay, I think it's clear now. So let me proceed further. So the next question. Again, ek yahan acha funda humko seekhne mil raha hai. Last opportunity rule is. Dekhiye, negligence torts ka ek concept hai. The last opportunity rule. So last opportunity rule kya hota hai? Anyone? Last opportunity rule. Suna aap logon ne ye concept? Nahi. Okay, let me tell you first, like, what is this last opportunity rule? Dekhe, last opportunity rule kya hota hai? See, jise maan lijiye, there were two or three incidents, acts ya incidents, which finally led to You know, someone's loss. Okay. जैसे A ने कुछ किया okay, A ने कुछ किया एक act किया fine. And then as a result of that, B ने कुछ किया okay. And as a result of that, finally C ने कुछ किया और वो C के act के कारण D को नुकसान हुआ okay. तो ऐसा बोला जाएगा कि यहाँ पे देखिए ये तीनों की गलती थी but definitely C जो था उसके पास आखिरी opportunity था कि वो चाहता तो उस इंसिडेंट को होने से रोक सकता था ओके सो लास्ट अपॉर्चुनिटी वॉज देयर विद सी एंड सी विल बी हेल्ड लायबल फॉर द एक्ट अगर उसने यू नो उसको होने से नहीं रोका तो ओके तो लास्ट अपॉर्चुनिटी रूल क्या लगता है आपको व्हाट शुड दैट बी लास्ट अपॉर्चुनिटी रूल इनमें से कोई सही ऑप्शन आप पिक कर पा रहे हैं Chalo, so let me tell you the answer. Actually, the last opportunity rule is a modification to contributory negligence. Okay, it's a modification to contributory negligence. Alright? Matlab, ye contributory negligence ka hi ek alag form hai. That's it, nothing else. Okay. Like, basically, maan lijiye, plaintiff ne kuch choti si galati ki, uske karan, phir defendant ne kuch kiya, jisse phir plaintiff ko nuksan hua. तो बेसिकली इस केस में डिफेंडेंट के पास लास्ट अपॉर्चुनिटी था कि वो चाहता तो उस यू नो इंसिडेंट को होने से रोक सकता था बट अगर नहीं रोक पाया तो दैट वाज यू नो उसकी गलती थी ही हैड द लास्ट अपॉर्चुनिटी बट ही डिड नॉट यू नो यूज दैट अपॉर्चुनिटी टू स्टॉप दैट इंसिडेंट या द राइट आंसर इज ऑप्शन बी ओके लेट मी गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन देन ओके अब हम लोग क्वेश्चंस करेंगे क्वेश्चंस बेस्ड ऑन प्रिंसिपल्स एंड फैक्ट्स सो लेट्स ट्राई दिस क्वेश्चन ये क्वेश्चन ट्राई करिए आई विल गिव यू 10 seconds, 15 seconds टू सॉल्व दिस क्वेश्चन चलिए
Shiv Shankar is asking, what is the difference between prima facie and res ipsa loquitur? Shiv Shankar, ye dono alag alag cheeze hain, completely different. Dekhiye, prima facie matlab in the first, at the first, like, you know, in one go ya pehli baar dekhne se, right? Maan lijiye ek case mein, agar main aisa bolun ki ek jagah ek death ho gaya hai, okay? Police jaati hai, dekhti hai aur unko bolti hai ki prima facie it looks like a case of suicide. मतलब वो ऐसा इसका इसका मतलब ये है कि फर्स्ट टाइम देखने से इट लुक्स लाइक सुसाइड ओके इट मे बी समथिंग एल्स बट पहली बार देखने से लाइक ऑन द फर्स्ट लुक और एट द फर्स्ट साइट इट लुक्स लाइक सुसाइड तो वो होता है प्राइमा फेसी ओके एंड रेस एप्सा लक्विटर इज कम्प्लीटली डिफरेंट दैट टॉक्स अबाउट द बर्डन ऑफ प्रूफ राइट तो दोनों अलग अलग चीजें हैं शिव शंकर ओके सो क्वेश्चन नंबर 10 व्हाट शुड बी द राइट आंसर देखिए आई थिंक इट्स वेरी क्लियर कि जो कंस्ट्रक्शन कंपनी है दे वर नेग्लिजेंट राइट मतलब उसमें तो उस फैक्ट्स में ही लिखा हुआ है कि दे वर नेग्लिजेंट तो वो लायबल तो होगा ही ओके क्योंकि उसके वर्कमैन को चोट लगा है कंपनी के नेग्लिजेंस के कारण तो ऑप्शन बी या सी में से एक होना चाहिए ये तो क्लियर है ओके सो क्या कंपनी उस कंपनी को कंप्लीट कॉम्पेंसेशन देना पड़ेगा लाइक उस जो वर्कर था उसको इंसेफेलाइटिस हुआ तो उससे रिलेटेड जितना भी यू नो कॉम्पेंसेशन है उसको जितना भी से खर्चा आएगा क्या कंप्लीट कॉम्पेंसेशन देना पड़ेगा द आंसर इज येस ठीक है द आंसर इज येस So, the right option would be option C. Sorry, the right option would be option B that the company will be liable. Okay, the company will be liable. और उनको complete सारे के सारे जितने भी खर्चे हैं सारे उठाने पड़ेंगे भले ही encephalitis से hospital की गलती से हुआ ठीक है So, doctor, yeah, भले ही उसको allergy था patient को उसके कारण उसको हुआ वो disease. But still, company has to take care of all the, what do you call it, all the expenses. Someone is asking why Avinash. Avinash, dekhiye upar principle mein likha hai. The defendant who is negligent cannot claim the plaintiff suffered damage because he was a special case. Matlab, defendant ye nahi bol sakta, company ye nahi bol sakti ki usko encephalitis to apne khud ke allergy ke karan hua. Okay, to hum uska compensation nahi denge. Aisa wo nahi bol sakta. Defendant nahi bol sakta hai. That is what the principle says. The principle of acts, ko agar hum mila ke dekhen, to obvious hai ki the company has to be liable for, you know, completely it has to pay for the patient's treatment. Okay. Okay, Umang is saying Workmen's Compensation Act. Huh, yes, Umang, you can say that. Workmen's Compensation Act lagega. Okay. Aur uske according. Definitely, the company has to take care of all the expenses. Okay, let me go to the next question. I'll give you again 15 seconds for that. 15 seconds time hai, isko try kariye. 15 seconds for this question. प्रेरणा का क्वेश्चन है फिर से वाई प्रेरणा क्योंकि देखिए नेग्लिजेंस थी कंपनी की उसके कारण वर्कर को चोट लगा राइट तो दे आर यू नो रिस्पॉन्सिबल फॉर द कंप्लीट ट्रीटमेंट अगर ट्रीटमेंट में कुछ इश्यूज आते भी हैं सो तब भी कंपनी विल बी लायबल ठीक है हाँ अगर हॉस्पिटल की गलती से होता देखिए क्वेश्चन फैक्ट्स में ये भी लिखा है कि फैक्ट्स में ये लिखा था कि यू नो द डॉक्टर वॉज नॉट नेग्लिजेंट डॉक्टर की गलती नहीं थी बट क्योंकि पेशेंट को कुछ और प्रॉब्लम था ऑलरेडी उसके कारण वो सिचुएशन वर्सन हो गया तो ऐसे केस में डेफिनेटली कंपनी को ही पूरा रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना पड़ेगा ओके ऑलराइट लेट्स ट्राई दिस क्वेश्चन जो है ऑन स्क्रीन सो क्या लग रहा है आपको
केमिस्ट ने हेयर कंडीशनर बेचा ज्योति को, ओके, उसमें कुछ हार्मफुल केमिकल्स थे जिसके बारे में उसने उसको नहीं बताया. ज्योति का हेयर जो है, इट गॉट बैडली डैमेज्ड. तो इस केस में क्या जो सेलर है वो लायबल होगा कि नहीं होगा? डेफिनेटली द लायबल, द सेलर विल बी लायबल. सो द राइट आंसर इज ऑप्शन ए. ओके, यस, एज ही शुड हैव इन्फॉर्म्ड ज्योति दैट द इंग्रेडिएंट्स आर नॉट नोन. ओके, राइट. सो द राइट आंसर इज ऑप्शन ए. ओके, ऑप्शन बी, सम पीपल आर सेइंग ऑप्शन बी. देखिए, क्या फैक्ट्स में कहीं लिखा है कि जो केमिस्ट था ही वॉज अवेयर ऑफ द साइड इफेक्ट्स ऑफ द इंग्रीडियंट्स? साइड इफेक्ट्स की बात कहीं हुई है कहीं पे भी फैक्ट्स में? नहीं, आई डोंट थिंक. देखिए, फैक्ट्स में ये लिखा हुआ है कि द कंडीशनर वॉज लोकली मैन्युफैक्चर्ड एंड द कॉन्टेंट्स हार्मफुल केमिकल्स वर नॉट लिस्टेड ऑन द बॉटल. ओके अक्षत, आई एम एक्सप्लेनिंग इट. फैक्ट्स में ये लिखा है कि उसमें जो हार्मफुल केमिकल्स थे उनके बारे में कोई लिस्टिंग नहीं था. लिस्टिंग नहीं था मीन्स केमिस्ट को भी नहीं पता था कि उसमें क्या चीजें हैं. ओके, उसको क्लियरली पता नहीं था कि उसमें क्या है, ठीक है, बट उसने उस चीज को ज्योति को बताया नहीं. बेसिकली यू शुड हैव इन्फॉर्म्ड ज्योति कि आई डोंट नो कि इसमें क्या इंग्रेडिएंट्स हैं. ओके, तो आप इसको ट्राई करके देख सकते हैं. ऑलराइट, मतलब आप अपने रिस्क पे इसको ट्राई कर सकते हैं, ऐसा उसको बोलना चाहिए था, बट उसने नहीं बोला. ये उसकी गलती थी. ओके, एक्चुअली उसको खुद भी नहीं पता था कि उसमें क्या इंग्रेडिएंट्स हैं. ऑलराइट, सो ऑप्शन ए इज द राइट आंसर. ओके, लेट मी गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन देन. द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12. ट्राई करिए 15 सेकेंड्स फॉर दैट. उमंग मंथली जीके करंट अफेयर्स, या उमंग डेफिनेटली मंथली जीके हम लोग प्रोवाइड करेंगे. सो इन द एंड ऑफ द मंथ यू विल गेट अ मंथली जीके कंपेंडियम, जस्ट डोंट वरी उमंग. ओके, एंड ऑल्सो एवरी सैटरडे, एवरी वीकेंड वी आर प्लानिंग टू पोस्ट यू नो करेंट जीके वीडियोस, जो कि बहुत ही इनोवेटिव तरीके से मनीष सर उस पर वर्क कर रहे हैं. वो एक्चुअली पूरा का पूरा करंट अफेयर्स जो है वो एक कहानी के फॉर्म में बताएंगे, राइट? सो उसको हमने नाम दिया है करंट अफेयर्स, कहानी करंट अफेयर्स की. ओके, सो बेसिकली इट्स अ वेरी इनोवेटिव आइडिया, आप उसको ट्राई करके देखिए. आई होप सब लोगों ने जो आज हमने पोस्ट किया प्रीवियस फर्स्ट एपिसोड कहानी करंट अफेयर्स की का, उसको सब लोगों ने देखा होगा. आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके जस्ट हिट द बेल आइकन सो दैट ये सारे एपिसोड्स आपको प्रॉपरली मिले. ओके, सो दिस क्वेश्चन द राइट आंसर वुड बी ऑप्शन ए. ओके, गाजीपुर लकी ऑप्शन बी बोल रहे हैं आप तीन चार बार. विपुल ऑप्शन बी बोल रहे हैं. विनय ने भी ऑप्शन बी बोला, बट द राइट आंसर इज ऑप्शन ए. क्योंकि देखिए उसमें लिखा हुआ है कि ओके, बस ड्राइवर ने डेफिनेटली किसी को ठोका है. ओके, बट ऑन इन्वेस्टिगेशन इट वॉज फाउंड दैट द ड्राइवर कुड नॉट स्टॉप द बस बिकॉज ऑफ अ डिफेक्ट इन द ब्रेक्स नॉट नोन टू हिम. तो देखिए इस लाइन से इट्स वेरी क्लियर, नॉट नोन टू हिम मतलब एक्चुअली उसकी गलती नहीं थी, राइट? उसको पता भी नहीं था कि ब्रेक्स में कुछ प्रॉब्लम है. सो अगर कोई एक्सीडेंट हुआ तो ही इज नॉट गिल्टी. ऑलराइट, सो देखिए एक चीज बहुत क्लियरली समझिए, लीगल एप्टीट्यूड जो हमारे एग्जाम्स में आता है ये इट्स मोर ऑफ कॉमन सेंस एंड लेस ऑफ यू नो वेरी टेक्निकल नॉलेज. भाई टेक्निकल नॉलेज तो आपको डेफिनेटली लॉ कॉलेजेस में दिया जाएगा. ओके, ऑल यू नीड टू हैव बिफोर ज्वाइनिंग अ लॉ कॉलेज इज कॉमन सेंस. ओके, थोड़ा सा वो बेसिक एक्यूमेन लॉ के लिए वही चेक किया जाता है क्लैट जैसे एग्जाम्स में. ओके, बहुत सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स और ऑर्गेनाइजेशंस उसको उसकी हवा बना देते हैं. ओके, लाइक लीगल एप्टीट्यूड इज समथिंग जो बहुत ही अलग है, इट्स वेरी डिफिकल्ट, वेरी टफ, ऐसा कुछ भी नहीं है. लीगल एप्टीट्यूड इज कॉमन सेंस. ओके, सो ऑप्शन ए वुड बी द राइट आंसर. यस, समवन सेड इट राइट, उमंग हैज सेड इट राइट, इट वॉज एन इनएविटेबल एक्सीडेंट, ड्राइवर की गलती नहीं थी. यस, लेट मी गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. इट्स अ बिट लेंथी वन, फॉन्ट थोड़ा छोटा है, बट प्लीज
Spare us for that. Just try this question. I'll give you 30 seconds for this, because this is a long question. या थोड़ा सा इसमें फॉन्ट छोटा है. ओके मैं काम करता हूं, आई जस्ट मैं फैक्ट्स को एक बार आपके लिए पढ़ लेता हूं. ठीक है, प्रिंसिपल में दिया है कि नेग्लिजेंस होता है जब आप अपने नेबर्स के इंटरेस्ट पे ध्यान नहीं देते हैं. ओके लाइक आप अपने नेबर्स के इंटरेस्ट को निग्लेक्ट करते हैं. सो फैक्ट्स में दिया कि क्रिकेट मैच वॉज गोइंग ऑन इन अ क्लोज डोर स्टेडियम. अ क्रिकेट फैन हु कुड नॉट गेट इन टू द स्टेडियम वॉज वॉचिंग द गेम By climbing up a nearby tree and sitting there. बाजू में एक पेड़ पे चढ़ के एक बंदा क्रिकेट मैच देख रहा था. The cricket ball in the game went out of the stadium and hit and injured him. बॉल बाहर गई, छक्का पड़ा, बॉल बाहर गई और जो पेड़ पे चढ़ा हुआ था ऑडियंस के लिए जो बंदा था उसको चोट लग गई. ओके ही फाइल्ड अ सूट अगेंस्ट द ऑर्गेनाइजर्स. उसने केस कर दिया ऑर्गेनाइजर्स पे. तो विल ही बी सक्सेसफुल. ओके ऑप्शंस पॉसिबल डिसीजंस. पहला पॉसिबल डिसीजन में पहला मैं पढ़ रहा हूँ. द ऑर्गेनाइजर्स आर लाइबल टू कॉम्पनसेट द इंजर्ड पर्सन. दे विल बी लाइबल बोलता है. दूसरा बोलता है दे विल नॉट बी लाइबल. तीसरा बोलता है द इंजर्ड पर्सन शुड हैव अवॉइडेड द प्लेस वेयर ही माइट बी हिट बाय अ क्रिकेट बॉल. इंजर्ड पर्सन को ऐसी जगह नहीं रहना चाहिए था जहाँ जिसको उसको चोट लग सकती थी. पॉसिबल रीजन्स में पहला है ऑर्गेनाइजर्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर पीपल इनसाइड द स्टेडियम. दूसरा है Organizers could not have foreseen somebody watching the game by climbing up a tree. तीसरा है a person crazy about something must pay the price for that. और चौथा है organizers shall be liable to everybody likely to watch the game. So क्या लगता है आपको सही आंसर? I think the right answer here, जैसे बहुत सारे लोग बोल रहे हैं, is option C. Yes. C जो बोलता है कि ऑर्गेनाइजर्स को कॉम्पनसेट नहीं करना पड़ेगा. ओके क्योंकि ऑर्गेनाइजर्स रीजनेबली ये चीज फोर्सी नहीं कर सकते थे कि जो बंदा पेड़ पे चढ़ मतलब कोई बंदा पेड़ पे चढ़ के भी मैच देखेगा और उसको चोट लग सकता है. राइट दैट वॉज नॉट फोर्सिएबल. ओके लेट्स गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. अगेन थोड़ा सा फॉन्ट छोटा है. Okay, the next one. Try this question again. I'll give you 30 seconds for that. Thoda sa lengthy hai question. So I'll give you 30 seconds for that. Ek minute. Sorry. Extremely sorry. I repeated the same question. Extremely sorry. Now this is the next question. Yes, this is the next question. Okay, Aditya, thank you. Yeah, let's go to the next question. Ye question try kariye. I'll give you 20 seconds for that. Yes, any answers? I'm waiting for the answers. The answers have started to come. Shoran is saying option D. Akshat also goes with option D. Ahia also. Question aisa hai ki ek bande ne apne ghar ke bahar kuch काउज गाय पाले हैं. ओके
और उसके कारण वहाँ पे उसने कुछ एक टैंक बनाया है जहाँ काउडंग अदर वेस्टेज वगैरह स्टोर करता है, उससे बहुत बैड स्मेल और मस्किटोज वगैरह आते हैं। ओके, ऑप्शन ए बोल रहे हैं कुछ लोग। उमंग, ऑप्शन ए आप बोल रहे हैं, दैट इज नॉट द राइट आंसर। द राइट आंसर वुड बी ऑप्शन डी। ओके, क्योंकि काइंड ऑफ बेसिकली यहाँ नेग्लिजेंस की बात नहीं है, आप यहाँ पे न्यूसेंस क्रिएट कर रहे हैं, राइट? आपके यहाँ से जो बैड स्मेल और मस्किटोज आ रहे हैं वो पड़ोसियों को परेशान कर रहे हैं। ओके, तो इससे न्यूसेंस हो रहा है, तो डेफिनेटली बाजू वाले को, जो पड़ोसी है, उनको नुकसान हो रहा है। यस अविनाश, यूर राइट, दीज आर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। यस हाँ, इसमें से मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं। आप पुराने क्लैट के पेपर्स डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, सो उनमें से ये सारे क्वेश्चंस लिए गए हैं जस्ट फॉर प्रैक्टिस। अच्छा, उमंग इज सेइंग ही इज यूजिंग प्राइवेट प्रॉपर्टी लॉफुली सो ही कैन नॉट बी स्यूड। देखो उमंग, डेफिनेटली वो अपना प्राइवेट प्रॉपर्टी यूज कर रहा है। ओके, लेकिन आप अपना प्राइवेट प्रॉपर्टी यूज करते हुए पड़ोसी को डिस्टर्ब नहीं कर सकते हैं, ये भी लॉ में लिखा हुआ है। ओके, सो अक्षत इज सेइंग पब्लिक न्यूसेंस। अक्षत, मैं बोलूंगा दिस इज नॉट पब्लिक न्यूसेंस, इट्स बेसिकली प्राइवेट न्यूसेंस। ओके, पड़ोसी, आप सिर्फ पड़ोसी को परेशान कर रहे हो, दैट्स प्राइवेट न्यूसेंस। पब्लिक न्यूसेंस इज समथिंग जिसमें आप ओवरऑल जनरल पब्लिक को डिस्टर्ब करो। ओके, सो उमंग देखिए, आप प्राइवेट प्रॉपर्टी यूज कर रहे हैं, बट किस तरीके से यूज कर रहे हैं दैट मैटर्स, राइट? आपके कारण किसी और को कोई नुकसान या लॉस या परेशानी नहीं होने चाहिए, इसका आपको ध्यान रखना है, राइट? फामेदा सेइंग कि प्रीवियस लेक्चर्स अपलोडेड नहीं है। फामेदा, एक्चुअली यस, प्रीवियस लेक्चर्स अभी हटाए गए हैं चैनल से, उनको हम लोग फिर से अपलोड करेंगे। उसमें ऑडियो वीडियो थोड़ा यू नो व्हाट यू कॉल दैट, सिंक नहीं था इसलिए हटाया गया है, उसको फिर से अपलोड किया जाएगा, डोंट वरी। ऑल राइट, सो लेट मी गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। वी आर लेफ्ट विथ थ्री मोर, फोर मोर क्वेश्चन, सो ट्राई करिए इसको। आई विल गिव यू अगेन 30 सेकेंड्स फॉर दैट, इट्स अ लेंथी क्वेश्चन, 30 सेकेंड्स फॉर दैट। इसमें कुछ टाइपिंग मिस्टेक्स हो सकते हैं, प्लीज नेग्लेक्ट दोस। सो दे डिड नॉट कवर द पंप रूम्स प्रॉपरली, होना चाहिए प्रॉपर्टी लिखा गया है, प्रॉपरली है। प्रेरणा सिंह, ऑप्शन डी। प्रेरणा, ऑप्शन डी कैसे होगा? ओनली द चाइल्ड कैन सू। क्या कोई छोटा बच्चा किसी के अगेंस्ट यू नो कोई केस कर सकता है? प्रेरणा डी नहीं हो सकता, राइट? द राइट आंसर इज ऑप्शन बी। ठीक है, भले ही यू नो बच्चा वहां पे खुद से गया, बट उसके पेरेंट्स डेफिनेटली यूनिवर्सिटी को सू कर सकते हैं, क्योंकि वो लोग यूनिवर्सिटी कैंपस के अंदर रहते थे। एंड इट वॉज नेग्लिजेंस ऑन द पार्ट ऑफ द यूनिवर्सिटी कि उन्होंने प्रॉपरली उस पंप को क्लोज यू नो मोटर को कवर करके नहीं रखा था। ओके, देखिए हमेशा एक चीज समझिए, फैक्ट्स में ना देयर विल बी हिंट्स जिसे आप आंसर पिक कर सकते हैं। जैसे अगर आप लास्ट पॉइंट देखेंगे ना फैक्ट्स का, उसमें लिखा है शी टच्ड द मोटर विच वॉज नॉट कवर्ड प्रॉपरली। वो जो वर्ड है उसी से समझ में आ रहा है कि यूनिवर्सिटी की गलती थी। सी, जो भी क्वेश्चन फ्रेम करते हैं, एक चीज समझिए, जब हम क्वेश्चन फ्रेम करते हैं टीचर्स, तो ऐसे हिंट्स दिए जाते हैं फैक्ट्स में जिससे आप पिक कर सको कि सही आंसर क्या है, उसी डायरेक्शन में क्वेश्चन को बनाया जाता है। ठीक है, इस फैक्ट्स को पढ़ के क्लियरली ऐसा दिया गया है, बहुत सारे पॉइंट्स में हिंट्स हैं कि यूनिवर्सिटी की गलती थी। ओके, सो इसलिए द राइट आंसर वुड बी ऑप्शन बी कि हाँ, द पेरेंट्स कैन सू द यूनिवर्सिटी। ओके, संपत, डोंट वरी, हम लोग वीडियोस रिमूव नहीं कर रहे हैं, बेसिकली उनको थोड़ा एडिट करने के लिए हटाया गया है, क्योंकि उसमें ऑडियो वीडियो दोनों सिंक्रोनाइज नहीं है। ओके, आप लोगों को दिक्कत ना हो इसलिए वी हैव रिमूव दोस, उनको अभी फिर से हम लोग अपलोड करेंगे, डोंट वरी। ओके,
the right answer क्योंकि राम यू नो ही वॉज अ स्नेक चार्मर मतलब सांप से खेल दिखाने वाले. तो अपनी गलती के कारण यू नो उन्होंने उस मतलब उसकी गलती के कारण उस बच्चे को चोट पहुंची. तो डेफिनेटली ही इज लाइबल टू कॉम्पनसेट द चाइल्ड्स फैमिली. एंड लेट्स गो टू द लास्ट क्वेश्चन. लेट्स गो टू द लास्ट क्वेश्चन. द लास्ट क्वेश्चन ऑफ द डे. सो बीच में हमने लास्ट अपॉर्चुनिटी रूल पढ़ा था, उसी रूल पे ये क्वेश्चन है, इसको ट्राई करके देखिए. देखिए लास्ट अपॉर्चुनिटी रूल हमने डिस्कस किया था, इट्स रिलेटेड टू कॉन्ट्रीब्यूटरी नेग्लिजेंस राइट. थोड़ा सा उससे लॉजिकली सही आंसर पिक करिए. विनय गाजीपुर थोड़ा सा गड़बड़ कर रहे हैं आप लोग. ओके द राइट आंसर इज कमिंग फ्रॉम अ लॉट ऑफ पीपल. द राइट आंसर येस इज ऑप्शन सी कि डिस्पाइट ए की गलती थी, भले ही ए की गलती थी, बी कुड स्टिल हैव अवॉइडेड द एक्सीडेंट राइट. यस हाँ ऑप्शन ए और बी जो है वो ठीक है, गलती थी ए की लेकिन बी स्टिल एक्सीडेंट को अवॉइड कर सकता था. यस अविनाश यू आर राइट, इट इज द लास्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी रूल. इट्स बेसिकली द रूल ऑफ कॉन्ट्रीब्यूटरी नेग्लिजेंस, इट इज द रूल ऑफ लास्ट अपॉर्चुनिटी. ओके ऑलराइट, सो दिस वॉज ऑल अबाउट द कॉन्सेप्ट ऑफ नेग्लिजेंस एज अ पार्ट ऑफ टॉट. ओके इन मोस्ट ऑफ द बुक्स नेग्लिजेंस को एज अ टॉपिक भी नहीं दिया जाता है अलग से. लाइक इफ यू गो टू गो फॉर बुक्स लाइक एपी भारद्वाज एंड ऑल, उसमें आपको बहुत डिटेल्स नहीं मिलेंगे. सो वी हैव टेकन इट इन डिटेल एंड इसी तरीके से हम लोग हर एक टॉपिक को डिटेल वे में कवर करेंगे. ओके सो द नेक्स्ट टॉपिक हम लोग नेक्स्ट क्लास विल बी ऑन सैटरडे इवनिंग 6:00 सेम टाइम. ओके एंड उस दिन हम लोग लॉ ऑफ टॉट्स को आगे बढ़ाएंगे. लॉ ऑफ टॉट्स का ही कोई और कॉन्सेप्ट हम लोग पढ़ेंगे. मोस्ट प्रॉब्ली इट विल बी न्यूसेंस और अगर जरूरत पड़े तो आई विल ट्राई टू कवर टू टॉपिक्स दैट डे अगर कोई छोटा टॉपिक है तो. ऑलराइट सो होप एवरीवन वुड हैव एंजॉयड टुडेस क्लास. थैंक यू फॉर ट्यूनिंग इन. ओके आप सब्सक्राइब करिए चैनल को एंड वो हो सकता है बहुत सारे लोग आप लोग सब्सक्राइब्ड हो लेकिन आप लोगों ने बेल आइकन को हिट नहीं किया हो. उसमें एक बेल आइकन होता है यूट्यूब पे, उसको हिट करिए क्योंकि बहुत सारे ऐसे वीडियोज हैं, हो सकता है अगर आप बेल आइकन नहीं क्लिक करें तो आप मिस कर दें. ओके जैसे हम लोग अभी बहुत सारे यू नो जीके वीडियोस भी अपलोड कर रहे हैं. सो इफ यू वांट एवरी वीडियो आई मीन इफ यू डोंट वांट टू मिस एनी ऑफ द वीडियोस प्लीज हिट द बेल आइकन ऑल्सो. थैंक यू सो मच. सी यू ऑन सैटरडे इवनिंग 6:00. बाला साइनिंग ऑफ फॉर टुडे. बाय बाय.